ये तोते का इस दुनिया में कोई नहीं था और गांव में भी उससे कोई नहीं बोलता। वो उदास होकर शहर जा रहा था, तभी रास्ते में एक तेज तर्रार कार आती है और उससे टकरा जाती है। तोता जख्मी होकर वहीं गिर जाता है, लेकिन कोई उसकी मदद नहीं करता। तभी एक भला आदमी आता है और एम्बुलेंस को कॉल लगाता है और हॉस्पिटल ले जाता है। डॉक्टर उसकी पट्टी करते हैं, तोता सही हो जाता है। जब तोता वापस उस आदमी को देखने आता है तो वो आदमी वहां से चला जाता है। यह देखकर तोता बहुत रोता है क्योंकि आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।